अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस ये करोला का एक शॉर्ट रिव्यू है जो अभी तक है। बाकी चैनल मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको वीडियो मिलेगी पूरा इसका व्लॉग, क्या क्या काम हुआ है क्या क्या नहीं हुआ अभी तक। तो ये खैर अभी तैयार हो गई है भट्टी पे जाने के लिए। गाड़ी का स्टेटस ये है। तो अगर जिसको पूरी वीडियो देखनी है वो मेरे चैनल से हमारे चैनल पे सब्सक्राइब कर सकता है यूट्यूब पे। और गाड़ी के बारे में सारी चीज़ें अपडेट हो सकती हैं उसको कि क्या क्या काम हुआ है, क्या क्या रह गया, क्या क्या होना है। तो सारी चीज़ें ये है। यूट्यूब चैनल को मेरे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, फॉलो करें। थैंक यू।